कैरियर का ये 1.5 टन का ये स्प्लिट एसी है। आज इसका नॉर्मल सर्विस के लिए आए हैं। देख सकते हैं अभी तो मशीन चल रहा है, थोड़ा एयर फ्लो कम आ रहा है। अभी देखिए नॉर्मल कंप्रेसर भी स्टार्ट हो गया है इसका। सबसे पहले इसका कैबिनेट खोल देंगे और कैबिनेट खोलने के बाद देख सकते हैं इसके अंदर ब्लोअर के अंदर काफ़ी गंदा है। सर्विस जैकेट लगाने के बाद जेट पंप से इसका ब्लोअर को अच्छी तरह से क्लीन कर लेंगे, कॉइल भी साफ कर लेंगे इसका। अब आ जाते हैं हम लोग आउटडोर पे, आउटडोर को भी सर्विस करेंगे। तो इसका काम कंप्लीट हो गया है। अब इसका कैबिनेट को इंस्टॉल कर लेंगे। इंस्टॉल करने के बाद फिर से मशीन स्टार्ट करेंगे। सर्विस का काम कंप्लीट हो गया है। देख सकते हैं मशीन चालू करने के बाद कंप्रेसर भी स्टार्ट ले लिया है। अब पहले से कूलिंग बढ़ गई है इनकी नॉर्मल सर्विस में।